आपके परिवार में इस तरह से सोते हुए खर्राटे लेते हैं, बहुत ज्यादा दूसरों को भी परेशान करते हैं और खुद को भी परेशान करते हैं, तो उनके लिए दो प्रयोग मैं आपको बताता हूं। असलियत में ये शरीर के अंदर वायु वृद्धि की वजह से होते हैं। तो उनको क्या करना है, सोने से पहले एक एक बूंद सरसों का तेल नाक में वो डाल लें तो उनको खर्राटे आने बंद हो जाएंगे। या आपके पहचान में, आपकी जानकारी में, आपके परिवार में कोई भी हैं तो आप उनके लिए ये काम कीजिए और इस वीडियो को उन तक भेजिए, उनकी मदद कीजिए आप, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।